अल्हम्दुलिल्लाह कराची के अंदर मौसम बहुत ज़बरदस्त हो चुका है। तेज़ शदीद बारिश हो रही है इस वक्त, आप देख सकते हैं। सब इंजॉय कर रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। काफ़ी दिनों से बहुत शदीद गर्मी थी कराची में। आवाज़ें सुन सकते हैं बादलों के गरजने की। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त मौसम है आज। 12 बज रहे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे रात के 7-8 हो रहे हैं। और आप लोगों को जैसे इंजॉय कर रहे हैं खुद। मैं मुकम्मल देख चुका हूँ। जी बहुत ज़बरदस्त मौसम, शदीद बारिश हो रही है इस वक्त कराची के अंदर। शदीद तूफ़ानी बारिश हो रही है, आप देख सकते हैं। सड़कों के ऊपर पानी जमा होना शुरू हो चुका है और लोग एंजॉय कर रहे हैं बारिश को। कराची के अंदर पहली तूफ़ानी बारिश मौसम गर्मा की। कराची में अब्र रहमत बरस रही है और मौसम बहुत ही ज़बरदस्त हो चुका है। आप देख सकते हैं लोग एंजॉय कर रहे हैं, बच्चे। कराची के अंदर अब्र रहमत बरस रही है, बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो चुका है, सुहाना मौसम। कैमरा मेरा थोड़ा धुंधला हो रहा है पानी की वजह से। फाइनली बारिश दोबारा शुरू हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अगर कैमरे में नज़र आ रही हो शदीद बारिश, और ये आप देख सकते हैं कैसा धुंधला हुआ है सारा। बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हुआ है इस वक्त कराची का। शदीद तूफ़ानी बारिश हो रही है, आप देख सकते हैं।